अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मौजूद हूँ भटकुंडी नारायण में और बहुत ही खूबसूरत सी ये जगह है। मेरे पीछे आपको दिखाऊं तो बहुत ही खूबसूरत है ये होटल है। हल्की हल्की बारिश हो रही है। 21 जुलाई आज जुम्मा है। आज से मैंने आज की अपडेट भी डाली है। आज से व्लॉगिंग भी स्टार्ट करेंगे। आपको बहुत मज़ा आने वाला है। इर्द गिर्द के पहाड़ी एरिया जितने भी हैं, पहले मैं बिज़ी बहुत था, आज से मैं फारग हूँ। हर रोज़ वीडियो डालूँगा और आपको मज़ा आने वाला है। रोज़ वीडियो देखिएगा तो हर तरफ आपको पीछे, मैं पीछे भी आपको दिखाता हूँ एरिया।